गलती से भी यह नुस्खा ट्राई मत करना, वरना हफ्ते भर में इतने गोरे हो जाओगे कि लोग आपको पहचान नहीं पाएंगे। आपको किसी की भी नजर लग सकती है, क्योंकि आप बहुत ही ज्यादा खूबसूरत और स्मार्ट दिखने लग जाओगे। आपको बस एक वायरल प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना है, जिसका नाम है फ्रेश ड्यू डार्क स्पॉट कैरेक्टर। ये आपकी त्वचा को डीपली पेनिट्रेट करता है। बस इसको रोज रात को अपने चेहरे पर लगाकर सो जाना है। 3 से 4 दिन में ही आपका चेहरा गोरा होने लगेगा और सारे दाग धब्बे भी हट जाएंगे। ये आपको अमेज़न से आसानी से मिल जाएगा, तो शेयर करें उन दोस्तों को जिसको इसकी जरूरत है।